आज के मौसम की तो क्या ही कहने भाई। सुबह के 4:30 बज रहे हैं और मैं लेके आई हूँ अपनी लेमन टी। और देखो बाहर मौसम, सुबह सुबह जब नींद भी ना आए, टाइम से नींद खुल जाए और अपनी चाय वगैरह लेकर के आप बाहर निकलो और इतना अच्छा मौसम आपको मिल जाए तो और क्या चाहिए। ये तो बेस्ट चीज़ है।